إن الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم میرے محترم بزرگ و دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اسلام کے نام پر ایک کامل اور مکمل دین عطا فرمایا ہے، جس کے بارے میں ہمارا یقین بھی ہے اور ہمارا دعویٰ بھی ہے کہ یہ آسمانی مذہب ہے، اللہ کی طرف سے آسمان سے اتارا ہوا یہ مذہب ہے کہ جس کی ساری تعلیمات یہ آسمانی ہے اور رحمانی ہدایات کے مطابق یہ مذہب دنیا میں اتارا گیا، انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے، انسانوں کی کامیابی کے لیے، انسانوں کی رہبری کے لیے، اور صرف اتارا ہی نہیں گیا بلکہ قرآن کی شکل میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو محفوظ بھی کر دیا ہے، اور پھر اس کے قیامت تک کے حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے لے لی ہے، صاف فرما دیا کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، کہ ہم ہی نے قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، اور یہ جو ہمارا دین کامل اور مکمل ہے اس کی بھی بشارت ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ نے دی کہ الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج کے دن میں نے تمہارے دین کو، تمہارے مذہب کو مکمل کر دیا ہے، اور کامل اور مکمل کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے جتنے مسائل ہیں ان تمام مسائل کا حل اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دین میں دے رکھا ہے، تو اس پر ہمارا یقین بھی ہے اور ہمیں اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور اس پر ہمیں فخر بھی کرنا چاہیے کہ یہ دنیا کا واحد مذہب ہے جو کامل اور مکمل بھی ہے اور محفوظ بھی ہے، کہیں سے بھی اس میں کمی زیادتی نہیں کی جا سکتی ہے، اس وجہ سے ہم اس مذہب کے ماننے والے ہیں اور اس وجہ سے ہم اس مذہب کے پیروکار ہیں۔ یہ اس تمہیدی گفتگو کے بعد اصل موضوع کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمارے یہاں پورے ملک میں ایک چیز کا بہت زیادہ چرچا ہے اور وہ ہے یونیفارم سول کوڈ۔ اس کے بارے میں بہت ساری باتیں چل رہی ہیں، بہت ساری غلط فہمیاں بھی ہیں، جو بھی چیز ہے کہ یونیفارم سول کوڈ صحیح ہے یا غلط ہے، درست ہے یا نادرست ہے، اس کے بارے میں ایک جانکار شہری کی حیثیت سے، ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے ہماری رائے کیا ہونا چاہیے اور ہمیں اس کے بارے میں کیا موقف اختیار کرنا چاہیے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ اس وجہ سے ضروری ہے کہ یہ ہمارے دین سے براہ راست جڑی ہوئی بات ہے، کہ اس کو یہ نہ سمجھا جائے کہ بھائی جمعہ کے دن اور ممبر سے اس موضوع سے کیسے بات کی جا سکتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جمعہ کا دن ہمارے لیے ہفتے بھر کی رہبری کا دن ہوتا ہے، کہ جمعہ کے دن ایسی باتیں کہی جائیں کہ ہفتے بھر کے لیے ہمارے لیے رہنما اور رہبری کی چیزیں ثابت ہو جائے، تاکہ ہم دین کے مطابق، قرآن کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں۔ تو بہرحال، تو آج کے اس موضوع کو سمیٹنے کے لیے بہت ساری باتوں کا تذکرہ آئے گا، البتہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کو جاننے کی ضرورت ہے۔ کیا کیا چیزیں ہم جانیں گے؟ سب سے پہلے تو ہم جانیں گے کہ اسلامی شریعت اور اسلامی قوانین یا اسلام جو زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے وہ کیا ہے، اس کی بنیادیں کیا ہے، کس بنیاد پر اسلام کے سارے احکامات قائم ہیں، اس چیز کو ایک تو ہمیں سمجھنا ہے، اس لیے کہ جب تک کہ ہم اپنی بنیاد کو نہیں سمجھیں گے ہم کسی چیز کو صحیح یا غلط نہیں قرار دے سکتے ہیں۔ تو ایک تو اس بات کو سمجھنا ہے کہ اسلام کے قوانین کی یا احکامات کی بنیاد کس پر ہے، اور دوسرا یہ کہ جو پرسنل لاء ہے، خاص طور سے اس کا بھی ذکر آئے گا کہ مسلم پرسنل لاء یا یونیفارم سول کوڈ
ये क्या चीज है, इसको हमें समझना पड़ेगा। तो इन दोनों बातों को समझना है, फिर उसके बाद खुद ब खुद हमारे लिए फैसला करना आसान होगा कि हमें किस मौकिफ को इख्तियार करने की जरूरत है। तो सबसे पहले हम आते हैं कि दीन की बुनियाद, शरीयत की बुनियाद किन चीजों पर है। तो जैसे मैंने तमहीद में कहा कि हमारे दीन की सारे के सारी बुनियाद आसमानी तालीमात पर है। कुरान करीम ये हमारी असास है, ये बुनियाद है, ये असल है, ये जड़ है, और ये हमारे लिए सबसे बड़ा माखज है कि यहाँ से हम सारे अहकामात लेते हैं, यहाँ से हम सारे कवानीन निकालते हैं। तो लिहाजा सबसे पहली बुनियाद हमारी कुरान करीम है। इसलिए कि अल्लाह तबारक तआला ने कुरान को नाजिल ही इसीलिए किया कि अलिफ लाम मीम ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ कि ये हिदायत के लिए, रहबरी के लिए इसको नाजिल किया गया है। तो लिहाजा कुरान हमारी असास है। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर जो हमारे लिए बुनियाद का दर्जा रखती है वो क्या चीज है, वो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपकी सुन्नत, आपका तरीका। और आपकी सीरत और सुन्नत ये हकीकत में क्या है, ये हकीकत में सारे के सारे कुरान की तफसीर है, अमली तफसीर है कि कुरान पर कैसे अमल करना है, कुरान पर कैसे अमल करना है। ये आपको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के जरिए से और अहादीस के जरिए से पता चलेगा। तो लिहाजा हमारी शरीयत की दूसरी बुनियाद कुरान के बाद अहादीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है और आपकी सुन्नतें हैं। ये सब एक ही तरह के अल्फाज है, चाहे आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत कहें या सुन्नत कहें या अहादीस कहें, ये सब एक ही तरह के अल्फाज है। तो बहरहाल दूसरे दर्जे पर अहादीस का और सुन्नतों का दर्जा है। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर जहां से हमारे मसाइल निकलते हैं वो तीसरा दर्जा है इजमा का। इजमा का मतलब होता है कि खास तौर से सहाबा इकराम का और खैरुल कुरून यानी पहले तीन जमाने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा का जमाना और उनके बाद का जमाना और उनके बाद का जमाना, इन तीन जमानों में अगर उम्मत ने किसी बात पर इत्तेफाक कर लिया, एक ही बात सबने कही, यानी वो ऐसा कोई मसला पेश आ गया कि जिसका जवाब न कुरान में है न उसका जवाब अहादीस में है, लेकिन उम्मत ने उस पर इजमा कर लिया, तमाम उम्मत के अइमा और सुलहा और तमाम जितने भी बड़े समझे जाने वाले लोग हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर आ गए, तो इसको कहा जाता है इजमा। तो इसमें सबसे बड़ा इजमा जो होता है वो सहाबा इकराम का इजमा होता है, सहाबा किसी बात पर इत्तेफाक कर ले। इसलिए कि सहाबा की जात वो है कि जिन्होंने कुरान को उतरते देखा, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आंखों से देखा, उनकी सोहबत में रहे। तो लिहाजा दीन और शरीयत का जितना फहम और जितनी समझ सहाबा को है, जाहिर है किसी और को नहीं हो सकती। तो तीसरा सोर्स हमारा इजमा है, खास तौर से सहाबा का या फिर खैरुल कुरून के बड़े लोगों का इत्तेफाक कर जाना। फिर उसके बाद चौथा सोर्स होता है कि जहां से मसाइल निकाले जाते हैं वो है कयास और इज्तिहाद का। मतलब इसका ये होता है कि कोई एक ऐसा मसला जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी पेश नहीं आया, सहाबा के जमाने में भी पेश नहीं आया, बाद के जमाने में कुछ मसाइल आए, तो अब इस मसले को कहां से हल करेंगे। तो अब इस मसले के लिए कयास किया जाएगा, इज्तिहाद किया जाएगा, यानी जो उसके स्कॉलर्स होंगे, जो उसके माहिरीन होंगे कुरान और हदीस के, वो इसको देखेंगे कि इस मसले को कुरान और हदीस की कौन सी आयत या कौन सी बात पर फिट किया जाए और वहां से इस मसले को निकाला जाए। समझने के लिए सिर्फ एक बात कि शराब हराम है, ये तो कुरान में है बात, ये तो साफ है, वाजे है, लेकिन अब उसके बाद दीगर बहुत सारी नशे वाली चीजें हमारे यहाँ पर आम है, हमारे मार्केट में, हमारे सोसाइटी में मिलती है, तो उसके बारे में क्या हुक्म लगाएंगे। अब उसके मुख्तलिफ नाम होते हैं, तो अब किसी एक नाम की नशा आवर चीज को लिया जाए तो जाहिर है कि उस नाम की चीज का कोई हुक्म ना कुरान में मिलेगा, ना हदीस में मिलेगा, ना सहाबा के जमाने में मिलेगा, तो फिर अब इसके बारे में हम क्या हुक्म लगाएं कि ये जायज है या नाजायज है। तो अब जो है इस पर कयास किया जाता है, इज्तिहाद किया जाता है कि भाई शराब क्यों हराम है। तो जब गौर करके पता चला कि शराब इसलिए हराम है कि उसमें नशा होता है,
और वही नशे वाली चीज इसमें भी पाई जा रही है, तो लिहाजा जैसे शराब हराम है ऐसे ही ये नशे वाली चीज भी हराम हो जाएगी। अलबत्ता दोनों के हराम होने में फर्क होगा कि शराब का हराम होना कुरान से साबित है और इस नशे वाली चीज का हराम होना इज्तिहाद से साबित है, और इज्तिहाद में आगे पीछे हो सकता है इंसान का, चाहे वो अइम्मा का उलमा का इज्तिहाद हो, लेकिन बहरहाल वो इंसान है तो लिहाजा उसमें आगे पीछे सही गलत का इम्कान है। तो बहरहाल हमारी दीन की बुनियादें इन चार चीजों पर है, नंबर एक कुरान, नंबर दो अहादीस, नंबर तीन इजमा और नंबर चार कयास। अब हम देखते हैं कि इनमें से चार में से कितनी चीजें आसमानी है और कितनी चीजें इंसानी है, इसलिए कि जो चीजें आसमानी होगी उसमें रद्दो बदल की गुंजाइश नहीं होगी, जो इंसानी होगी तो इंसान में खता की गुंजाइश है, गलती की गुंजाइश है। तो सबसे पहले हम कुरान को देखते हैं तो क्या कहते हैं, कुरान को आसमानी कहा जाएगा या इंसानी कहा जाएगा? जाहिर है कि यह आसमानी किताब है जिसके बारे में खुद अल्लाह तबारक तआला ने फरमा दिया कि ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह की बात में अल्लाह के कलिमे में कोई तब्दीली नहीं हो सकती है। दूसरे नंबर पर अहादीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वाज़ह अहादीस है ये खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि जो भी बात आप कहते हैं वो वही होती है, इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात फरमाते हैं वो हकीकत में वही होती है। तब आप बताएं कि अहादीस ये इंसानी है या आसमानी है? जाहिर है कि ये भी आसमानी है। अब अहादीस में जो बात साफ तौर से कही जाए उसमें कोई रद्द और बदल नहीं हो सकता है। मिसाल के तौर पर कुरान में हुक्म आया है नमाज पढ़ो, अब कितनी बार नमाज पढ़ो कुरान में नहीं है, वो अहादीस में है। कितनी रकात पढ़ो वो अहादीस में है, तो लिहाजा अब हदीस में ये बात आई है इसमें अब रद्द और बदल की गुंजाइश किसी के नजदीक नहीं हो सकती। तीसरे नंबर पर हम आते हैं इजमा पर, कि इजमा ये इंसानी होता है या आसमानी होता है। तो इसमें जैसे मैंने अर्ज किया कि सबसे पहले सहाबा का और फिर ताबईन का या तबे ताबईन का इजमा ये सबसे ज्यादा मोतबर होता है, और कुरान करीम में अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ, कि अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि जो अल्लाह के रसूल का तरीका है और जो मोमिनीन का तरीका है जिस पर मुसलमानों का इत्तेफाक है, इस तरीके को छोड़कर इजमा को छोड़कर कोई और रास्ता इख्तियार करता है तो हम उसको सीधा जहन्नम में फेंक देंगे। तो लिहाजा पता ये चला कि इजमा भी आसमानी है, इसलिए कि ऐसा कभी नहीं हो सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारंटी है कि ला यश्तमीउ उम्मती अला ज़लालतिन, कि मेरी उम्मत कभी एक साथ गुमराही पर जमा नहीं हो सकती है। तो लिहाजा उम्मत का एक साथ किसी प्लेटफॉर्म पर आ जाना ये इजमा है। अलबत्ता जो है ये इसको भी हम आसमानी समझते हैं, अलबत्ता अगर जो है सहाबा ताबईन और तबे ताबईन इसी तरह नीचे के लोगों का जितना, सहाबा का जो इजमा होगा वो सबसे आला क्वालिटी का होगा, नीचे के जो इजमा होंगे उसमें इंसानी खता का इम्कान हो सकता है, तो हम इसको मानकर चल सकते हैं कि भाई ये 75% आसमानी है 25% इंसानी है, इजमा को हम ये मान सकते हैं। चौथे नंबर पर कयास पर आते हैं, तो जैसे मैंने बताया कि कयास ये इज्तिहाद होता है, ये 100% इंसानी अमल होता है और इसमें इख्तिलाफ भी होता है। जैसे हम देखते हैं कि खुद इस्लामी शरीयत में बहुत सारे मसाइल में इख्तिलाफ है, बल्कि अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स है, अलग अलग जो है दबिस्तान फिक्र है, अलग अलग फिकही मनहज कायम है, कि कोई जो है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के फिक्र को फॉलो करता है, कोई इमाम शाफई के फिक्र को फॉलो करता है, कोई इमाम मालिक के, कोई इमाम अहमद के, और कोई वो है जो किसी के फिक्र को नहीं फॉलो करता, खुद अपने तौर से जो है कुरान हदीस को समझता है। तो कहने का मकसद ये है कि कुरान हदीस को समझने में भी एक ही कानून नहीं है बल्कि मुख्तलिफ कवानीन है और उसमें डाइवर्सिटी है और उसमें जो है लोगों के लिए तनव्वु है, लोगों के लिए अलग अलग इख्तियारात हैं। तो लिहाजा पता ये चला कि इज्तिहाद ये इंसानी अमल है और इसमें इख्तिलाफ हो सकता है कि किसी इमाम ने किसी चीज को पसंद किया, किसी इमाम ने कुरान हदीस की रोशनी में किसी चीज को पसंद किया। तो ये हमारे
जो है दीन के सोर्सेज मैंने बताए हैं, तो अब इससे समझ में आता है, खुलासा ये निकलता है कि जो चीजें आसमानी हैं उसमें रद्दो बदल नहीं हो सकता है, जो चीजें इंसानी है, इज्तिहादी है, कयास की बुनियाद पर है, उसमें हो सकता है कि कुछ तरमीम या रद्दो बदल हालात और जमाने के एतबार से उसमें तब्दीलियां की जा सकती है। बहुत सारे वो मसाइल जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने बताए थे, खुद इनके शागिर्दों ने उसको रिजेक्ट कर दिया कि आज के जमाने में वो मसला नहीं चलेगा बल्कि ये मसला चलेगा जो हम बता रहे हैं, हालांकि उन्हीं के शागिर्द रहे हैं। इसी तरह हर जमाने में इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ मसाइल बताए, लेकिन बाद में आकर उनके मुत्तबईन ने, इमाम नववी ने कोई और उसके मुकाबले में राजह मसला बता दिया। तो हर जमाने में इन मसाइल में कमी ज्यादतियां, इख्तलाफ, तब्दीलियां हो सकती है, लेकिन जो चीजें आसमानी हैं कुरान और हदीस, इसमें तब्दीली नहीं हो सकती। अब इतनी बात समझने के बाद अब हम इस पर आते हैं कि कुरान हमें या ये कुरान के जितने सोर्सेज हैं ये हमें कौन कौन से मसाइल बताते हैं। एक तो उसमें सबसे पहले है ईमानियात के और अकीदे के मसाइल, कि एक ईमान वाले को क्या यकीन, क्या अकीदा रखना चाहिए, ये मसाइल हमें कुरान हदीस और आमतौर से कुरान हदीस से मिलते हैं। ये अकीदे का ताल्लुक आमतौर से कुरान और हदीस से होता है, इजमा और इज्तिहाद का आमतौर से इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। तो एक नंबर पर हमें दीन जो रहबरी करता है वह ईमानियात की रहबरी करता है। दूसरे नंबर पर है इबादात, तो इबादात ये हर आदमी का अपना जाती मसला होता है और इसमें भी कुरान हदीस इजमा कयास सब की जरूरत पड़ती है, उसके एतबार से इबादात कायम की जाती है। इसी तरीके पर तीसरे नंबर पर जो कुरान हमें या दीन हमें हमारी रहबरी करता है वो है मामलात। मामलात में कुछ मसाइल कुरान और हदीस से हैं, बल्कि बहुत सारे मसाइल कुरान और हदीस से हैं, लेकिन बहुत सारे मसाइल इजमा और कयास से भी है। तो पता ये चला कि देखिए ईमानियात खालिस आसमानी है, उसमें इज्तिहाद का कोई दखल नहीं। इबादात ये ज्यादातर आसमानी है, इसमें इज्तिहाद का बहुत कम दखल है। तीसरे नंबर पर है मामलात, तो मामलात में ज्यादातर आसमानी नहीं है बल्कि ज्यादातर इंसानी है, मामलात ज्यादातर इंसानी मसाइल है। और फिर उसके बाद आती है मुआशरत, तो मुआशरत में भी बहुत सारी चीजें, जैसे मिसाल के तौर पर निकाह, तलाक, इसी तरह जो है तलाक के दीगर मसाइल, इसी तरह बच्चे को गोद लेना, ये बच्चे की हजानत और परवरिश का मसला, इसी तरह वरासत का मसला, ये मुआशरत में आता है। मुआशरत का बहुत सारे उसूल वो है जो आसमानी है, मुआशरत के बहुत सारे उसूल है वो आसमानी है, और चंद मसाइल ये इज्तिहादी है और ये इंसानी है। और इन्हीं मुआशरती मसाइल को, इन्हीं मुआशरती मसाइल को हमारे मुल्क के कानून के एतबार से मुस्लिम पर्सनल लॉ कहा जाता है, कि जिसमें हमारे मुल्क में जब संविधान बनाया जा रहा था तो इस बात की इजाजत रखी गई थी कि चूंकि इस मुल्क में मुख्तलिफ कौमें आबाद हैं, मुख्तलिफ कल्चर और तहजीबों के मानने वाले लोग मौजूद हैं, तो लिहाजा इस मुल्क के लिए, बल्कि अंग्रेजों के जमाने से जो है क्रिश्चियन मैरिज लॉ बना हुआ था, इसी तरह मुस्लिम पर्सनल लॉ बना हुआ था, इसी तरह दीगर जो इकाइयां हैं हमारे मुल्क में उनके लिए मुख्तलिफ कवानीन थे, और फिर आजादी के बाद जब हमारे इस आजाद मुल्क का संविधान बनाया जा रहा था तो उस वक्त में भी इन तमाम पर्सनल लॉज को बाकी रखा गया, बल्कि जो है संविधान बनाने के बाद 1955 में जाकर जो है हमारे बिरादरान वतन और हिंदू भाइयों के लिए भी उनका पर्सनल लॉ बनाया गया, उनके हिंदू मैरिज एक्ट बनाया गया, हिंदू सक्सेशन एक्ट बनाया गया, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली लॉ बनाया गया, मुख्तलिफ जो है उनके लिए भी पर्सनल लॉज बनाए गए। और फिर जो है ये इस वजह से था कि ताकि हर कौम अपने मुआशरती मसाइल, जैसे इबादात का ताल्लुक आदमी की जात से होता है, ऐसे ही निकाह, तलाक, वरासत, वलादत, इन सब चीजों का ताल्लुक भी आदमी की जात और फैमिली सिस्टम से होता है। तो इस वजह से मुख्तलिफ कल्चर हमारे मुल्क में होने की वजह से हर एक के लिए पर्सनल लॉ रखा गया था। अलबत्ता एक बात यह है कि हमारे ही संविधान में एक आर्टिकल 44 रखा गया, एक आर्टिकल 44 रखा गया कि जिसमें ये बात की गई कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना चाहिए। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब ये है कि एक कानून हो
जिसमें तमाम शामिल हो, किसी तरीके की कोई कमी ज्यादती किसी के साथ न की जाए। ये यूनिफॉर्म सिविल कोड का खुलासा है। तो इसमें खास तौर से तो ये बात आर्टिकल 44 में कही गई है हमारे संविधान में, और इसी बुनियाद पर ये शोशा बार बार निकाला जाता है, छोड़ा जाता है अलग अलग जो है हुकूमतों की तरफ से। देखिए जो है इस बात की वजाहत भी जरूरी है, इस बात की वजाहत भी जरूरी है कि किसी मखसूस फर्द या किसी मखसूस पार्टी से हमारा कोई इख्तिलाफ नहीं है। हम जो बात कर रहे हैं ये उसूल की बुनियाद पर है, और जिस चीज को हम कुरान हदीस के मुताबिक समझते हैं उसको सामने रखना है। बाकी सारी हुकूमतें हमारी है, इसलिए कि हमने वोट दिया था और हमने वोट देकर जो भी हुकूमत बरसरे इख्तदार आई है वो हमारे चाहने से आई है, लिहाजा सारी हुकूमतें हमारी है। तो बहरहाल तो कहने का मकसद यह है कि ये अब जो आर्टिकल 44 इसमें रखा हुआ है, इसमें यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कही गई है। अलबत्ता ये बात समझना चाहिए कानूनी लिहाज से कि ये जो आर्टिकल 44 है ये फंडामेंटल राइट में नहीं आता है बल्कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में आता है। फंडामेंटल राइट का मतलब होता है बुनियादी हुकूक, कि इसके बगैर काम नहीं चल सकता है, तो वो बुनियादी हुकूक कहलाते हैं। जैसे कि हारे आजादी की राय, मजहब इख्तियार करने की आजादी, ये तमाम चीजें फंडामेंटल राइट में आती है। और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का मतलब ये होता है कि ये सारे कानून आज लागू नहीं है, लेकिन हुकूमत जब भी कोई कानून बनाएगी, तो इन जो है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को सामने रखते हुए बनाएगी। ये एक रहबरियां और रहनुमाइयां हैं कि जब भी कानून बनाया जाए तो इन चीजों को सामने रखते हुए। 15 डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, 36 से लेकर 51 तक ये 15 तकरीबन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स आए हैं कि इनको सामने रखते हुए कोई भी कानून बनाना चाहिए। अलबत्ता कैसे बनाया जाए, जाहिर है कि बनाने का तरीका यह होता है कि जो कानून आप बनाना चाहते हैं और जिन लोगों से मुताल्लिक आप कानून बनाना चाहते हैं उनको पहले एतमाद में लिया जाए। इसलिए कि देखिए कि कानून कभी भी कोई भी माशरती बुराई या कोई भी रिफॉर्म या कोई भी जो है अच्छाई अगर माशरे में लाना है तो वो कानून के डंडे की बुनियाद पर नहीं आती है, बल्कि वो लोगों की समझ और लोगों की जहनीयत को तब्दील कर आती है। अब आते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के आने से हमें क्या फायदा है या हमें क्या नुकसान है। सबसे पहली बात तो ये कही जाती है कि पर्सनल लॉज में, खास तौर से मुस्लिम पर्सनल लॉज में बहुत सारी कमियां हैं, ऐसा कहा जाता है। लेकिन अगर सही नजर से देखा जाए कि जो चीजें इसमें से आसमानी है, जैसे मैंने कहा जो कुरान से, जो हदीस से, जो इजमा से जो चीजें साबित होती है वो सारी के सारी आसमानी है और वो सब के सब हिकमत पर मबनी है, तो लिहाजा उसमें तब्दीली की कोई जरूरत ही नहीं। हाँ, अगर कुछ चीजें ऐसी है, हम इस बात को मानते हैं कि बहुत सारी चीजें मुस्लिम मुआशरे में ऐसी फैली हुई है, जिसको बदलने की जरूरत है। मिसाल के तौर पर 3 तलाक का गलत इस्तेमाल, 3 तलाक का गलत इस्तेमाल पहले भी गलत था और आज भी गलत है, उस पर किसी कानून की जरूरत जरूर थी, लेकिन जिस अंदाज से और जिस तरीके से उस पर कानून लाया गया है वो जो है क्वेश्चन मार्क बनता है, वो सवाल के दायरे में आता है। तो अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात अगर संविधान में कही गई है तो बिल्कुल सर आंखों पर अच्छी बात है, लेकिन आप यूनिफॉर्म सिविल कोड बनाना चाहते हैं किस बुनियाद पर बनाना चाहते हैं, कि क्या एक हिंदू लॉ बनेगा जिसमें तमाम कम्युनिटी को दाखिल किया जाएगा, या एक कोई ऐसा लॉ बनेगा जिसमें तमाम कम्युनिटी की राय ली जाएगी और उनके इत्मीनान और उनके एतमाद के साथ बनाया जाएगा। इसका अभी कोई खुलासा नहीं है, अभी इसका कोई ड्राफ्ट नहीं आया है, तो इस वजह से हमें भी बहुत ज्यादा इश्तियाल में आने की जरूरत नहीं है। बाज मरतबा कुछ चीजें इसी वजह से छोड़ी जाती है ताकि हम मुश्तइल हो जाए, ताकि हम जो है रिएक्शन करने वाले बन जाए, तो हमें भी सूझबूझ का और हमें भी जो है पूरी तरह से खुद एतमादी का इजहार करना चाहिए कि भाई जो चीज जब आएगी तब उसके मुताल्लिक हम रिएक्शन करेंगे। वक्त से पहले रिएक्शन करना ये खुद नासमझी है, ये खुद नादानी है। अब मसला क्या है, अब हम असल चीज पर आते हैं कि भाई अगर वाकई सोसाइटी में रिफॉर्म करने की जरूरत है,
जो बुराइयां हैं उसे ख़त्म करने की ज़रूरत है, तो जाहिर है कि आपको सोसाइटी को एतमाद में लेना पड़ेगा, बगैर उसके नहीं हो सकता है, वरना ये मुल्क जो है ये बिखर जाएगा। इसलिए कि इस मुल्क में एक ही तरह के लोग नहीं हैं। कहा जाता है हर 20 से 25 किलोमीटर के बाद तहजीब बदल जाती है, जुबान का अंदाज भी बदल जाता है। आप खुद देखें कि जो है अगर मराठी जुबान बोली जाती है या कोंकणी जुबान बोली जाती है या उर्दू बोली जाती है, आप देखें कि चंद किलोमीटर के फासले पर उसमें अंदाज बदल जाता है, उसमें जो है एक्सेंट बदल जाता है, अल्फाज बदल जाते हैं। तो लिहाजा जब जो है बोलियों में इतना ज्यादा फर्क है, ऐसे ही तहजीबों में बहुत ज्यादा फर्क है, तो अगर आप एक ही कानून सब पर लगाना चाहेंगे तो जाहिर है कि यह मुल्क बिखर जाएगा। तो और मुल्क बिखर जाएगा तो इस वजह से अगर जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात की जाती है तो सबको एतमाद में लेने की जरूरत है, और इसमें खास तौर से मुसलमानों को परेशान होने की जरूरत नहीं। जैसे मैंने बताया कि हमारे मुल्क में बहुत सारी इकाइयां हैं, बहुत सारी माइनॉरिटीज है, बहुत सारी तहजीबें हैं, खुद हमारे बिरादरान वतन के अंदर बहुत सारे अलग अलग कौमें हैं जिनके अलग अलग तहजीबें हैं, अलग अलग रस्म और रिवाज हैं। इसी तरह हमारे दरमियान आदिवासी है, शेड्यूल ट्राइब्स है, और इस तरह के मुख्तलिफ जो है कौमें हमारे यहाँ पर है, तो इतना आसान नहीं है कि, लेकिन डर सिर्फ इस बात का है, डर सिर्फ इस बात का है कि इन तमाम चीजों को, इन तमाम कौमों को एक तरफ रखते हुए, सिर्फ एक को टारगेट करते हुए शायद कोई कानून बनाने की कोशिश की जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके बारे में भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। इसलिए कि मुल्क बहुत विशाल है, बहुत बड़ा है, और जो है इतने जल्दी से यहाँ पर कोई भी जो है अपनी मन मर्जी नहीं चला सकता है। तो लिहाजा हमें अल्लाह ताला की जात पर भरोसा रखते हुए एतमाद रखना है और ड्राफ्ट के आने का इंतजार करना है। अभी क्या करना है? अभी यह है कि लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के जो कानून बनाती है, एक तो होता है पार्लियामेंट जहां से कानून पास होता है, उससे पहले कानून बनता है, उसका ड्राफ्ट बनता है, उन्होंने एक नोटिस जारी की है कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर हम बनाना चाहें तो जो है उसके बारे में आप लोगों की क्या राय है। पूरे मुल्क से राय पूछी गई है सिर्फ कि आपकी राय क्या है। पर हम ये कह सकते हैं कि मुसलमानों का जो मुत्तफ़का प्लेटफॉर्म है, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जिसमें मुसलमानों की तमाम जमातें या मुसलमानों के दरमियान जो इख्तिलाफात है, चाहे वो शिया हो, सुन्नी हो, चाहे इसी तरह मुख्तलिफ मकातिब फिक्र जितने भी हैं हमारे दरमियान, इन तमाम मकातिब फिक्र का एक मुत्तफ़का प्लेटफॉर्म है जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कहलाता है। तो इनकी तरफ से ये ऐलान है, सबसे पहला तो ये कि हमें रिएक्शन करने की जरूरत नहीं है, मुश्तइल होने की जरूरत नहीं है, और बेजा इस मसले को बहुत ज्यादा उछालने की जरूरत नहीं है। बात सिर्फ इतनी है कि लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने हमसे राय मांगी है, हमें राय देना है। राय कैसे मांगी है? लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने राय मांगी है ईमेल के जरिए से, तो हमें ईमेल के जरिए से उसका जवाब देना है। जवाब यह है कि एक ही कानून पूरे मुल्क के लिए नहीं चल सकता है, इस वजह से यूनिफॉर्म सिविल कोड की हमें जरूरत नहीं है, बल्कि हर कम्युनिटी अपने अपने पर्सनल लॉ पर अमल करती रहे। जिस कम्युनिटी में रिफॉर्म की जरूरत है उस कम्युनिटी को एतमाद में लेकर रिफॉर्म किया जा सकता है, इस वजह से यूनिफॉर्म सिविल कोड की जरूरत नहीं है, इसका ईमेल में जवाब देना है। अब जाहिर है कि हर आदमी ईमेल कैसे लिखेगा, किसको ईमेल करना है ये नहीं पता है, तो इसके लिए एक क्यूआर कोड जनरेट किया गया है जो मस्जिद के बाहर भी लगा हुआ है और बहुत सारे लोगों तक पहुंचा हुआ भी है। आपको सिर्फ स्कैन करना है, स्कैन करते ही आपके सामने जुबाने आएगी, आपको अंग्रेजी जुबान चाहिए, ये हिंदी चाहिए, ये उर्दू चाहिए, आप जो भी जुबान है उसको क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपका खुद का जो मोबाइल का जीमेल है वो खुलेगा, जहां से ईमेल किया जाता है वो खुलेगा, वहां पर आपको सिर्फ अपना नाम लिखना है और उसको सेंड कर देना है, उसको भेज देना है, बस इतना सा काम करना है। तो लिहाजा ना आवाज उठाने की जरूरत है, न सड़क पर आने की जरूरत है, सिर्फ मोबाइल उठाकर स्कैन करने की जरूरत है, और इस एतमाद के साथ कि अल्लाह तबारक तआला की तरफ मुतवज्जे होते हुए कि अल्लाह तबारक तआला ने हमें जो मुल्क अता फरमाया है, अल्लाह इसमें अमन व अमान को कायम रखे, और ईमान और आमाल के साथ हमें भी और कयामत तक आने वाली हमारी नस्लें भी
यहाँ पर ईमान और आमाल की सलामती के साथ रहे इस दुआ के साथ सिर्फ ये ईमेल करना है, दूसरा कुछ करने की जरूरत नहीं, न परेशान होने की जरूरत है। जो भी हालात है, जो भी मसाइल है, अल्लाह ताला हमें उससे मुतालिक शुरूर अता फरमाए, बेदारी अता फरमाए और सही मानों में उसका रद्द अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।